दोस्तों आज अपन बात करेंगे एलर्जी के लिए बहुत ही बेहतरीन टैबलेट के बारे में, जिसका नाम है मोंटासेल। इसके अंदर मोंटेलुकास्ट लेवोसेट्रिजिन आता है। 10 गोली की इसकी पैकिंग आती है। और इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो इसका मार्केट प्राइस 178 रुपीज़ होता है। ये 10 टैबलेट्स की पैकिंग में आती है। इसके काम की बात करें तो ये एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन आना, आंखें भारी होना, सांस लेने में परेशानी और कुछ तकलीफ होना, एलर्जी के लिए बहुत ही बेहतरीन टैबलेट है। मार्केट में हर मेडिकल स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी और बहुत बढ़िया काम करती है। थैंक यू दोस्तों।